जय जय शिवाजी छत्रपती शिवाजी महाराज की जय दोन्ही फक्त संघ नाही मेगा फायनल तुम्हाला पाहायला मिळेल आणि ज्यांच्या वाढदिवसानिमित्त आपण ही स्पर्धा पाहतो ते रायगड जिल्हा परिषदेचे माजी सदस्य तथा भारतीय जनता पार्टीचे पनवेल तालुका उपाध्यक्ष संजय शेठ पाटील साहेबांच्या शुभासे टॉस कबासल अँड इट इज अ हेड लाईफ तिसाई मरु इलेवन बोरकार क्रिकेट संघ प्रथम आता शेवटचा जाता जाता एक प्रश्न तर टॉस निघलाय कुठला निर्णय प्राधान्य द्यालंदाजी आणि संपूर्ण या ठिकाणी आज ही खानावची स्पर्धा आपण पाहिली ऍडव्होकेट शशिकांत दिसले साहेब आणि संजय शेठ वाढव यांच्या वाढदिवसानिमित्त ही स्पर्धा पाहताय कसं वाटलं या स्पर्धेमध्ये काय सांगाल आयोजनाबद्दल खेळायला चांगलं वाटलं स्पर्धेबद्दल काय सांगाल स्पर्धा पण नंबर वन होती आहे थँक्यू तर कॅप्टन आपण देखील या निरे संघ परश करा मागच्या वर्षी देखील आपण नाईट स्पर्धेमध्ये योगदान परंतु ही तुम्हाला स्पर्धा डे फॉरमॅट संजय शेट्टी यांच्या वाढदिवसानिमित्त ही स्पर्धा पाहत आहे कसं वाटतं या स्पर्धेमध्ये अतिशय सुंदर स्पर्धा आम्हाला इथे संधी दिली त्याबद्दल गावचे आणि शशिकांत दिसले साहेबांचे मनापासून आभार धन्यवाद आणि खरं अर्थ रायगड जिल्हा परिषद माझी सदस्य आपल्याच गावातील दमदार भारतीय जनता पार्टीचे नेतृत्व संजय शेठ पाटील यांच्या वाढदिवसानिमित्त आपण ही स्पर्धा एन्जॉय करता आणि आपला नेरे संघ स्पर्धेमध्ये फायनलिस्ट आहे एक चांगली दुग्ध शर्कर म्हणावं लागेल त्यांच्याच मुलाने आम्हाला टी शर्ट स्पॉन्सर केले डॉक्टर रोशन संजय पाटील त्यांचे मनापासून आभार मानतो असा सपोर्ट राहू या टीमसाठी क्या बात है तर धन्यवाद चला लगेच खऱ्या आपण जाऊया आता स्टेज कडे व्यासपीठावरती नशीब आपण देखील याबाबत कंचन पालकर आपण देखील याबाबत सर्व मान्यवरांना विनंती करतो की आपण केक या ठिकाणी कापूया तर सामना असेल तीन षटकांचा याची नोंद घ्या तीन तर तीन षटकांची लढत असेल बघा यस डीजे सरपंचा षट्ट ठेवलाय भारी खाना बघावाला मेरे गावाच्या संजय शेटचा नाव काल मेरे गावाच्या संजय छेटचा नाव काय चालू्याला संजय छेटपा धन्यवाद ने टीचर नेरे संघ नेरे संघ सर्व या आपण केक लगेच आपण घेऊया नेरे संघ या लगेच या लगेच या बोरकर संघ आपण देखील यावा तर विगर गावच्या सुनील सुनीलदादा पाटील आपण विनंती असेल नेरी जिल्हा परिषद भारतीय जनता पार्टीचे दमदार नेतृत्व सुनील शेठ यांना विनंती असेल सुनीलदा याबा आपण व्यासपीठावरती दोन्ही टीम यावा बोरकर संघ आपण देखील यावा कंचन पालकर नशीब शेठ आपण देखील यावा खऱ्या संजय शेख पाटील आणि नशीबबाई बोईर यांचं देखील नाते आणि आज खऱ्या आपण पाहू शकाल दुग्ध शर्कर की दोन्ही संघ या स्पर्धेमध्ये खऱ्या पोहोचले ट्रॉफीच्या पर्यंत परेश परेशाला लगेच लवकर या राहुल रोहन लवकर या दोन्ही टीम या बा अगा यास पर्दे मदे। या स्पर्धेमध्ये आज संजय शेख पाटील यांचा वाढदिवस आहे मित्रांनो आणि त्यांच्या वाढदिवसानिमित्त या ठिकाणी नेरे जिल्हा परिषद भारतीय जनता पार्टीचे दमदार नेतृत्व सुनील दादा पाटील आमदार चषक्याचे यशस्वी आयोजक यांच्या वतीनं पाच हजार रुपयाचं पारितोषिक नेरे क्रिकेट संघासाठी एकदा जोरदार टाल्या होऊन जाऊ द्या <laughs> कारण भरपूर दो, दोन दोन षटकांची मॅच असेल कारण बक्षीस समारंभाला देखील उशीर होईल चला आपण जा लगेच मॅच सामना चालू करा विनंती असेल नेहरी संघ आपण शतरक्षण लावणी आणि बोरकर संघ आपली सलामीची जोडी लगेच मैदान पाठवा दोन षटकांची ही लढत असेल याची नोंद घ्या डीजे जे गाणे होऊन दे

शशिकांत दिसले साहेब यांच्या बॅनरला आमदार प्रशांतदा ठाकूर यांच्या बॅनरला पनवेल तालुका भारतीय जनता पार्टी विद्यमान अध्यक्ष अरुण शेठ भगत साहेब यांच्या बॅनरला कोणी फलंदाज जर षटकार ठोकला तर ऍडव्होकेट शशिकांत दिसले साहेब यांच्या वतीनं अडीच हजार रुपयाचं पारितोषिक या ठिकाणी दिलं जाईल बघा पालकर विद्यमान उपसरपंच मी चे सर्वे सर्व नशीब शेट या ठिकाणी फुईल साहेब आणि संजय शेठ पाटील सुनीलदा पाटील यांना आपण पाहताय तर सर्वांचा आम्ही मनापासून आभार बघा सुवर्ण संधी असेल बॅनर ही जो कुणी करेल आणि सुनील ददा यांच्या वतीनं तीन हजार रुपयाचं पारितोषिक क्या बात आणि संघासाठी पाच हजार रुपयाचा पारतोषिक देण्यात आलाय आज संजय पाटील साहेबांचा सा वाढदिवस आणि त्या वाढदिवसानिमित्त साकारली ही स्पर्धा आणि दुग्ध शर्करा योग या ठिकाणी तुम्ही तर शशिकांत दिसले साहेबांच्या वतीनं बॅनर हिट साठी अडीच हजार रुपये आणि नेरे जिल्हा परिषदेचे भारतीय जनता पार्टी अध्यक्ष सुनीलदादा पाटील यांच्या वतीनं तीन हजार रुपयाचा पारितोषिक विजय

हालो, शुक्रिया हा बघा नेरे संघाला सुवर्ण संधी असेल प्रत्येक क्रिकेटसाठी मेरे जिला परिषद भारतीय जनता पार्टी के दमदार नेतृत्व आमदार यशस्वी आयोजक सुनील दादा प्रत्येक विकेट पारितोषिक यस ओवर टू पटी बॉक्स तो इस बीच फाइनल के मैच को शुरुआत होने जा रहा है छोटा मोटा मुकाबला नहीं है कड़ा मुकाबला है और इस बीच पहली गेंद ओ हो हो सुंदर डिलीवरी देगी ये रन चुराया ये रन चुराया इसे कहता है रन की चोरी करना ये बल्ले से आ चुके हैं रन क्या बाहर बाई के रूप में तो अतिरिक्त रनों के साथ देखा जाए तो इस बीच तीसाई मरोई बोरखार टीम का खाता ओपन टॉस जीता मेरी टीम ने और पहले उन्होंने गेंदबाजी करने का फैसला किया बोरखार ने टॉस जीता है तो उन्होंने बल्लेबाजी करने का फैसला इस बार शरीर से दूर रखा है वाइड यार की गेंद थी बहुत ही खूबसूरत डिलीवरी और ये सरपंच ट्रॉफी 2024 का अंतिम मैच यानी कि फाइनल का मुकाबला है के मैच है और रोंगटे खड़े करने वाला मुकाबला है ट्रॉफी उठाने का टाइम है पचास हजार की धनराशि और ये शानदार ट्रॉफी चैंपियन कौन बनेगा किसके गांव में जाएगी नेरे या बोरकार बोरकार कारे ने और यह उड़ाया और बॉल जरूर थी गैप में गेंद को धकेला है लेकिन लॉन्ग ऑफ खिलाड़ी की बड़ी मशक्कत मिलेंगे इस गेंद के ऊपर दो रन दो रनों के साथ देखा जाए तो तीसाई मरुआई अपन पाउ से कल खाना गांव से दुग्ध व्यावसायिक तथा दमदार शशिकांत दिसले साहब खंडे समर्थक यदि कहीं अनंता मुंडे साहबान से या कहीं शुभाग मन आपका शहर से शहर से स्वागत बिल्कुल सहर्ष स्वागत और ये देखिए कदम छत छक्का ठोक लीजिए मस्त मंगल खाना गावाचा आहे बघा साथीला आई जगदंबाई लेवन क्रिकेट संघ आहे बघा सोबतीला स्वप्निल मस्कर के बल्ले से ये छेरन आए छे चे के साथ नौ के घर में स्कोर बोरकार का ये बल्ले का बाहरी किनारा फास्ट स्लिप के ऊपर लिया क्या जिन्होंने छक्का ठोका था उसी को एक चलता कर दिया सुशांत गायकर ने टीम के लिए उन्होंने आठ रनों का योगदान दिया बोरकार के लिए और टीम का स्कोर है नौ लॉस ऑफ वन विकेट दीजिए स्कोर है नौ के घर में आखिरी गेंद शेष इस शेश अखी पहले ओवर की शानदार जानदार है फाइनल का मुकाबला है छोटा मोटा मुकाबला नहीं है गली मोहल्ले का मुकाबला नहीं है ये सरपंच ट्रॉफी का मेगा फाइनल का अंतिम मैच करण डाकी मैदान के अंदर और ये देखिए इस बार देखा जाए क्या बॉलिंग घातक है पूरी तरह से अगर छक्का नहीं जाता तो बड़ा प्रेशर आता लेकिन पहला ओवर खत्म हो चुका है और पहले ओवर के समाप्ति के बाद तीसरी मरोई बोरकार टीम का स्कोर पहुंचा है नौ एक विकेट के नुकसान पे

जुब्यास हे पाहिलं हे जे मैदान सजवलं गेलं संपूर्ण आखरी दिली गेली आणि जसं नव्या नवरीला सजवावं तसं हे मैदान सजवलं गेलं स्वर्गीय जगन्नाथ शे दगडू दिसले मैदान खा हे दमदार सजलेलं तुम्ही हे व्यासपीठ आणि आमचं हे मैदान पाहताय ठीक आई जगदंबा इलेव्हन खानाव क्रिकेट संघाच्या वतीनं खरं अर्थाने इथे ही स्पर्धा तुम्ही पाहताय बिग सपोर्टर आमचे बाबू शेख दिसले आणि आम्ही मागाशी उल्लेख केला होता की कानाव गाव मध्ये जब तक सचिन मुंडे तब तक मुमकिन आहे आणि खऱ्या पाहू सकाळ दमदान मेहनत या स्पर्धेमध्ये घेत असताना आई जगदंबा इलेव्हन क्रिकेट संघ खानाव ते या स्पर्धेचं वैशिष्ट्य संजय शेख की बरोबर पावणे नऊ वाजता पहिला बॉल पडला या स्पर्धेमध्ये आणि सहसा सुनील आता कुठे आपल्याला पाहायला मिळत नाहीये आणि एक खानाव क्रिकेट आई जगदंबा इलेव्हन खानाव संघानं करून दाखवलं

दो विकेट के नुकसान पे और नए बल्लेबाज आ चुके आदर्श डाकी मैदान के अंदर दर, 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 देखना पड़ेगा ये फाइनल का मुकाबले में कितने रन इकट्ठा करेंगे नौ स्कोर और एक बार फिर से इस बार सामने स्ट्रोक एक सिंगल दूसरे के लिए पलटने की कोशिश की थी लेकिन बढ़िया बैकअप नेरे टीम के माध्यम से आखिरी इस ओवर की चार गेंदे शेष है मेगा फाइनल का मुकाबला है ट्रॉफी जीतने का मुकाबला है कौन सी टीम जीतेगी नेरे या बोर कार बोर ट्रॉफी पनवेल में रहेगी या यान में जाएगी वक्त बताएगा यह जोरदार हिट करने का प्रयास किया था कौ कॉर्नर के क्षेत्र में गेंद जा रही है फील्डर वहां मौजूद है और इसी के साथ खराब थ्रो और दो रन इकट्ठा किया गुड रनिंग बिटवीन द विकेट और दो रनों के साथ टीम का स्कोर आगे बढ़ता है बारह आखिरी तीन बॉल इस ओवर की सरपंच ट्रॉफी का यह अंतिम मैच है पचास हजार की धनराशि किसके पक्ष में जाएगी ये तो वक्त बिल्कुल वाइड इस बार देखिए देखिए बहुत ही बढ़िया तेज तर्रार गेंदबाजी चल रही है तीसरा ही मरो बोर कार के बल्लेबाजों को जरूर मौका नहीं मिला लेकिन दो ही गेंदे बची हुई है टीम का स्कोर है बारह दो विकेट के नुकसान पे बोर कार का स्कोर जोरदार हिट करने का प्रयास किया था क्या देखिए अपील की थी लेकिन अंपायर सहमत नहीं इस अपील से बिल्कुल लोग ही चिल्लाते चाय से ज़्यादा किटली होती है। आखिरी इसी के साथ खेल खल्लास और इसी के साथ लगभग देखा जाए तो ये इनिंग भी हुई समाप्त तो, निर्धारित दौर में हम देख सकते तीसरा ही मरोही टीम का स्कोर है बारह और जीतने के लिए, जीत हुई ले, नेरे टीम को प्रेक्षक चला आता सरपंच की मोफत कुठलाही विनामूल्य कुठलाही पैसे प्र, प्रवेश न घेता करा प्रेक्षकांसाठी एक कुलर आपण ठेवला तर लकी ड्रॉ आपण आता ओपन करूया यावर लकी ड्रॉ घेऊन आणि बघा जो हजर असेल त्यालाच दिला जाईल आणि जो हजर नसेल मग मात्र आम्ही दुसरा या ठिकाणी घेऊन तर संजय शेठ पाटील साहेबांना विनंती असेल की एक चिठ्ठी बघा अजून खालीदाच पत्तेवरती बघा प्रेक्षक कमाल प्रेक्षकांसाठी या ठिकाणी पारतोषिक होतं आईबा साठी तर शंभर रुपये आहेतच परंतु या स्पर्धेतील लकी प्रेक्षक भाग्यवान प्रेक्षक ज्याच्यासाठी हा कुलर असेल तुम्ही उसला बघते एकच चिठ्ठी उसला बघा संजय शेठ पाटील यांच्या वाढदिवसानिमित्त ऍडव्होकेट शशिकांत दिसले साहेबांनी करत नाही संकल्पना घेतली की प्रेक्षकांसाठी ही सुवर्ण संधी आणि लक्की ड्रॉ बाला शेलके मोह करलाय लखी भाग्यवान मी त्रिभुवन मोह नशीब शेठ भुईर यांच्याच टीम मधील म्हणजे गावातील मोह गावातील प्रेक्षक बघा बालाराम शेलके बलराम शेल के एक बलराम शेल के दोन बलराम शेल के साढ़े मड़े अल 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 दिस है सरपंच चशक के भारी खाना वगावाला सरपंच चशक के ठेवलाई भारी धन्यवाद दिलीप पाटील साहेबांचा इथे सन्मान करूया मी विनंती करतो या ठिकाणी सचिन मुंडे आपल्या दिलीप पाटील साहेबांचा इथे सन्मान करावा तर मी संजय पाटील साहेबांना विनंती करतो की आपल्या शुभ या ठिकाणी लकी भाग्यवान विजेता बालाराम शेलके रशिक्षण आपण देखील यावं कारण आपल्या संघातील मोहटीम आणि त्याच कवातीला तुम्ही पाहताय एकही सामना पाहणे सोडत नाही मित्रांनो मी तन महासंघाचा आणि सन्नी पाटे यांचे परम मित्र करत पाऊस काल सल्लागार म्हणून त्यांना आता पद देऊया मोह विभागीय संघटनेचे विद्यमान सल्लागार या ठिकाणी ठरले विजय प्रत्येक षटकारासाठी

दो ही रन मिलेंगे और दो रनों के साथ देखा जाए तो इस बीच स्कोर और खुद का और टीम का खाता ओपन किया है टीम का स्कोर जीतने के लिए रन चाहिए इस बार दस बॉल में दस बॉल में ग्यारह चाहिए ट्रॉफी कहा जाएगी उलंग तालुका या पनवेल तालुका में रहेगी नेरे बोरकार बोरकार या नेरी और अच्छी बॉल देगी इस बार टप्पा तो जरूर सही टक्का दिया था कट करने का प्रयास किया था लेकिन गेंद बल्ले के ऊपर आई नहीं है सीधी गेंद विकेटकीपर के दस्तानों में नौ बॉल जीतने के लिए ग्यारह रन कंजन का सब हमारे हमारे पीछे खड़े कई बार आगे आते है नौ में ग्यारह और इस बार याद है कि और क्यों बल्लेबाज खुद सरेंडर हो गए आउट पहला झटका जीतू टीम को टीम का स्कोर देखा जाए तो दो लॉस ऑफ वन डीजे हाँ बिल्कुल तो आठ गेंदे जीतने के लिए ग्यारह बोरकाल बोले तो हमारे जीवन जी डाकी साहब एक जबरदस्त एंकर अच्छे कमेंटर हमारे इस बार देखा जाए और हमारे सरपंच साहब सम्मानीय रोशन डागी साहब तथा हमारे उप सरपंच शक्ति जी मात्रे और उप सरपंच मंगेश जी घन साहब उनके तरफ से भी ढेर सारी है और हमारे देव डागी मराठे की शानदार कमेंटेटर। उन सभी का हार्दिक स्वागत है लेकिन जीतने के लिए आठ गेंदों में ग्यारह अच्छा यही है शिवम डागी हाईटेक खिलाड़ी लेफ्टा नॉर्थ विकेट से इस बार बाउंसर ज्यादा आई घोषित तो करेंगे तो अतिरिक्त रनों के साथ देखा जाए तो टीम का स्कोर आगे बढ़ता है तीन अंपायर इस बार देखा जाए तो डाके को सूचित कर रहे अगले बाउंसर के लिए सावधान नहीं तो दंडित किया जाएगा तीन पे स्कोर नए बल्लेबाज रोहन पाटिल मैदान के अंदर आए जो स्ट्राइक के ऊपर खेल रहे और इस बार पंच करने का प्रयास करना बैकअप में जाकर एक सिंगल मिलेगा दूसरे के लिए पलट चुके खतरा बैकअप के लिए नसीब तुम्हारा खिलाड़ी थाने तो बाउंड्री मिलने वाली थी मिलेंगे इस गेम के ऊपर दो गुड रनिंग बिटवीन द विकेट रोन पाटिल खाता रोहन ने खोला और टीम का स्कोर आगे पहुंचाया पांच के घर में सात में चाहिए आठ सात बॉल आठ रनों की जरूरत है जीतने के लिए या जीत हुई रहे मेरे टीम को एक शॉट टर्मान एक गली है एक शॉट शॉट और एक एक्स्ट्रा एक इस बार ऑन साइड के ऊपर खेला हुआ शॉट सिंगल मिलेगा लेकिन बिल्डिंग दूसरा पूरा करने जा रहा था यह खतरा क्या करे इधर उधर बोल रहे आओ और और इसी के साथ लगभग देखा जाए की समाप्ति हो चुकी है छह गेंद जीतने के लिए सात रनों की जरूरत है तमाम दर्शकों की नजर इस बार इस मैच के ऊपर है क्योंकि ये कड़ा मुकाबला है चार सौ चालीस का मुकाबला है फाइनल का मुकाबला है सर ट्रॉफी उठाने का मुकाबला है किधर जाएगी ट्रॉफी नेरे बोर्खार, बोर्खार नेरे, पनमेल तालुका में रहेगी या उन तालुका में जाएगी वक्त बताएगा अभी क्या तो मैं मन में ठान लेता हूं लेकिन हम तो कोई ज्योतिष शास्त्र नहीं है क्रिकेट आने चिताओं से भरा हुआ खेल है जब तक आखिरी बॉल फेंकी नहीं जाती तब तो तक क्रिकेट में कोई भविष्यवाणी दोहरा नहीं जाती जब ऑस्ट्रेलिया के तीन विकेट गिर चुके थे फाइनल में वर्ल्ड कप में हाँ बिल्कुल देखिए ये उरन तालुका की टीम है बोर खान तो नेरे टीम है इस बार देखा जाए पनवेल तालुका की और एक कमेंट्री का जिम्मा पिन तालुका में दिया है और क्या चाहिए लेकिन देखना पड़ेगा सात और या उड़ाया गुड कैच, चलिए प्रेशर बढ़ता ही जा रहा है अभी इस बार नेरे के ऊपर पांच में चाहिए लगभग देखा जाए मेरे हिसाब से सात रन और बल्लेबाज वापस जा रहे इस बीच रोहन पाटिल तीन रन मना के डीजे उठ पाटिल बिल्कुल संजय सेठ साहब यहाँ मौजूद है सभी हमारे मौजूद है हिंदुस्तान की संस्कृति है, है। मेहमान हमारे लिए भगवान के समान है और राज कपूर साहब जी ने एक बात कही थी मेहमा जो हमारा होता है वो जान से प्यारा होता है लेकिन नए बल्लेबाज सचिन आदित्य सचिन मौर्य जीतने के लिए पांच गेंदों में सात रन चाहिए एक छक्का उड़ गया तो नेरे का झंडा ऊपर चढ़ेगा लेकिन इस मैच को जीतना है तो बोरकार के दूसरे गेंदबाज सुमित ठाकुर ने आते ही सफलता हासिल किया है उर्द विकेट ये लॉप किया कैचेट यही फील्डर गुड कैच यार कौन है फील्डर है? वोड़ वोड़ इस बार देखा जाए उनके हाथ में फेविकॉल मजबूती का है गुड कैच

प्रथमेश फड़के शेष रितेश जी मात्र पांडवी इनकी तरफ से भी ढेर सारी शुभकामना देखना पड़ेगा इस बार चार में सात रनों की जरूरत है हिंदुस्तान के गली गली में क्रिकेट और क्रिकेट लोकप्रिय चल रहा है इस बार ड्राइव किया है एक्स्ट्रा कॉल पर गेंद चली गई है एक सिंगल और याद है कि थोड़ी सी गेंद जड़ में जरूर थी गुड फील्डिंग एक सिंगल के साथ स्कोर गया नरे का साथ जीतने के लिए तीन में चाहिए छ एक छक्का उड़ गया तो समझ जाइए ट्रॉफी नेरे के जेब के अंदर आ गई अगर ये गेंद डॉट जाएगी तो यह ट्रॉफी बोरकार के पक्ष में आएगी चोर गेस्ट के प्रवीण प्रवीण शॉट जीत अर्जित कर है, डीजे। और जीत अर्जित कर चुके इस बार देखा जाए जीत हुई ने टीम विनिंग शॉट खेला महेंद्र सिंह धोनी स्टाइल से इस बार इस ट्रॉफी के ऊपर कब्जा किया है जीत हुई लोग मरो बोरकार टीम इस बार तो दुपानों को ले उसे समुद्र कहलाता है जो खुदा को जान ले उसे मस्तर कहलाता है गिरते मैदान जंग में कायरी मगर जीतने की ठान ले उसे सिकंदर कहलाता है चैंपियन सरपंच ट्रॉफी की टीम बन चुकी है जिस टीम का नाम है इस बार जीत हुई नेरे टीम थैंक यू थैंक यू डीजे जरा मॉनिटर से आवाज उड़ा था जितू आता फक्त तर चला सर्व संघ या पण आमच्या व्यासपीठासमोर हॅलो हॅलो सर्व संघ आमच्या व्यासपीठासमोर याबा बक्षीस समारंभ वितरण सोहळा या ठिकाणी केला जाईल सर्व सर्व संघाने याबा मी तिला पण मोह चला या पण बोरकार संघ या आजीवली संघ या व्हिगर संघ या नेरे संघ आपण देखील या सर्व संघ तुम्ही या तेव्हा आपण पार्थिवकेला सुरुवात करू या लगेच पंच या पण आपला सन्मान या ठिकाणी केला जाईल दोन्ही पंच आपण या दोन्ही पंचांचा इथे शुभ सन्मान स्पर्धेच्या वतीने केला जाईल चला भाया आणि बालू आणि आमचे राम पाटील पंच दोन्ही पंच या पण आपला इथे सन्मान या स्पर्धेच्या